2 दिन पहले हमारे पास एक बच्चा आया जो ठीक से सांस नहीं ले पा रहा था, हमें इवन उसको वेंटिलेटर पे भी रखना पड़ा था। पूछने पे पता लगा कि उसके फादर ने उसे मेडिकल स्टोर से लाके कुछ कफ सिरप पिलाई थी। हम समझ गए थे कि शायद डीएमआर पिलाई होगी, तो पता लगा कि हाँ, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन पिलाई गई थी, जो कि एडल्ट कफ सिरप के अंदर आता है, जो कि बच्चों के अंदर बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। 2 साल से कम उम्र के बच्चों के अंदर ये देने पे उसका बच्चे का सांस भी बंद हो सकता है, क्योंकि ये दिमाग पे काम करती है और बच्चे का रेस्पिरेटरी सेंटर को डिप्रेस करती है। इसलिए कभी भी अपने बच्चे को मेडिकल स्टोर से लाके कफ सिरप डायरेक्टली ना पिलाएं, जो कि एडल्ट के लिए बनी होती है। अभी बच्चा ठीक है। थैंक यू।